एक सच सुनना चाहोगे? लोग उसी की रिस्पेक्ट करते हैं जो हर वक्त अवेलेबल नहीं होता। ह्यूमन नेचर का एक इंटरेस्टिंग रूल है। लोग उस चीज की रिस्पेक्ट करते हैं जो उनके पास नहीं होती। जब तुम हर किसी के लिए अवेलेबल रहते हो, तुम कॉमन बन जाते हो, और You जो cannot कॉमन just होता ignore है, the new उसकी regulations. वैल्यू But कम the हो जाती है। regulations are completely इसलिए unreasonable हर for our जगह business. एक्सप्लेन करना बंद करो। हर मैसेज का तुरंत रिप्लाई देना बंद करो। कभी-कभी साइलेंस ही सबसे पावरफुल आंसर होता है। माइंड गेम में स्ट्रांग वही होता है जो अपनी एनर्जी सबको नहीं देता। याद रखो, जब तुम रेयर बन जाते हो, तब लोग तुम्हें इंपॉर्टेंट समझने लगते हैं। रेयर बनो, वैल्यूएबल बनो। अगर ऐसी ही पावरफुल नॉलेज